जाएगा। पूरा सस्पेंशन बाहर किया है, देख सकते हैं आप, पूरा निकाल लिया है। और ये हमने इधर निकाल उसको देखिए, सस्पेंशन नॉइज़ के लिए, स्टीयरिंग के लिए गाड़ी आई है। और इसमें ये यहाँ पर बुश कटा हुआ था, जो कि हमने इसको अब रिप्लेस कर रहे हैं, ये देखिए आप। और इसको कंप्लीट होने के बाद स्टीयरिंग कंप्लीट करके